हेलो गाइस, 100% सलून सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। आज हमारे पास ये मिनी स्टीम गन आया है रिपेयरिंग के लिए। इसका प्रॉब्लम ये था कि इससे स्टीम ही नहीं बाहर आ रहा था, मतलब स्टीम स्प्रे ही नहीं हो रहा था। ये हेड और फेस दोनों को स्टीम देने के लिए काम आता है, पर जब भी आप फेस पे यूज़ करें तो इसका वर्किंग जान ले पहले, और फिर उसके बाद ही क्लाइंट के ऊपर ये यूज़ करना है, फेस के ऊपर संभाल के। आप देख सकते हो ये रिपेयरिंग के बाद कितना प्रॉपर वर्क कर रहा है। और इसका रिज़ल्ट अगर देखोगे ना आप दोस्तों, तो कोई भी ट्रीटमेंट में बहुत ही बढ़िया रिज़ल्ट है इसका। अगर आपके पास ये स्टीम गन है तो कमेंट कीजिए इसका रिज़ल्ट कैसा है। देखो एकदम प्रॉपर वर्क कर रहा है, बहुत ही बढ़िया वर्क कर रहा है। ये देखिए प्रॉपर स्टीम आ रहा है बाहर। ओके, ऐसे आपके सैलून की कोई भी मशीन रिपेयर करना हो तो हमें कॉन्टैक्ट करें। थैंक यू।